कपालभाति प्राणायाम। कपाल कहते हैं मस्तिष्क को और भाति का मतलब होता है स्वच्छता। कपालभाति प्राणायाम के अभ्यास करने से हमारे मस्तिष्क की जो कार्य प्रणाली है वो सुचारू रूप से संचालित होने लगती है। हमारे शरीर में ऑक्सीजन का प्रवाह जो है बहुत तेजी से होने लगता है। आज हम कपालभाति प्राणायाम कैसे करें, इससे लाभ क्या है, इसमें सावधानियां क्या रखना चाहिए, ये हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहे हैं। देखिए, कपालभाति करने के लिए सबसे पहले कपालभाति प्राणायाम करने के लिए रीढ़ को सीधा रखते हुए किसी भी ध्यानात्मक आसन, सुख आसन, फिर कुर्सी पे बैठिए। इसके बाद तेजी से नाक के दोनों छिद्रों से सांस को यथासंभव बाहर फेंकिए और साथ ही पेट को भी यथासंभव अंदर की ओर संकुचित करें। तत्पश्चात तुरंत नाक के दोनों छिद्रों से सांस को अंदर खींचते हैं और पेट को यथासंभव बाहर आने देते हैं। इस क्रिया को शक्ति और आवश्यकता अनुसार 50 बार से धीरे धीरे बढ़ाते हुए 500 बार तक कर सकते हैं, किंतु एक क्रम में 50 बार से अधिक ना करें, क्रम धीरे धीरे बढ़ाएं। तो चलिए हम कपालभाति प्राणायाम करते हैं। पहले हम सीधे बैठ जाएंगे, मैट या चटाई कहीं भी, और ये ध्यान की मुद्रा है। इसको दोनों घुटने पे रखेंगे, लंबी गहरी सांस लेंगे और धीरे धीरे सांस को छोड़ते जाएंगे। पेट को संकुचित करेंगे। 1 मिनट में 50 बार मन में गिनती गिनते जाएंगे। एक साइकिल पूरा होने के बाद फिर दूसरा साइकिल का अभ्यास करेंगे। तो अब हम कपालभाति प्राणायाम से लाभ बताएंगे। इससे लाभ क्या? देखिए, इसका लाभ क्या है। इसके नियमित अभ्यास से शरीर की जो अनावश्यक चर्बी है वो कम हो जाती है। हाजमा आपका सही रहेगा। भविष्य में कब्ज से संबंधित कोई बीमारी नहीं होगी। सांस लेने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी और पूरे दिन आपकी सक्रियता बनी रहेगी। रात को नींद अच्छी आती है। आपका इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है। इसमें सावधानियां रखनी है आपको कि पेट के किसी भी अंग, जैसे लीवर हो गया, पैंक्रियाज हो गया, स्प्लीन हो गया, हमारी छोटी आंत हो गई, बड़ी आंत हो गई, गुर्दे हो गए, स्लिप डिस्क हो गया, कमर दर्द हो गया, सूजन हो गया, अल्सर की शिकायत में ना करें प्राणायाम। और अगर हार्ट की परेशानी है, हाई ब्लड प्रेशर है, पेट में गैस बनती है, तो ऐसी बीमारियों में इस प्राणायाम का अभ्यास ना करें तो अच्छा है। अगर धूल, धुआं, दुर्गंध बंद और वातावरण में, गर्म वातावरण में ये प्राणायाम का अभ्यास ना करें। अगर मासिक चक्र के दौरान, गर्भावस्था के दौरान इसे ना करें तो अच्छा है। जिनको बुखार हो बहुत ज्यादा, दस्त की शिकायत लगती है, अत्यधिक कमजोरी है, ऐसी स्थिति में इस प्राणायाम का अभ्यास ना करें तो अच्छा है। अगर कब्ज है तो पहले कब्ज को दूर करने के लिए सुबह उठ के गुनगुने पानी में नींबू और नमक डाल के पहले उसका जुलाब ले लें और उसके बाद पेट साफ करने के बाद ही इस प्राणायाम का अभ्यास करें। बाहर की ओर निकले हुए पेट के
को घटाने के चक्कर में बहुत से लोग प्राणायाम का अभ्यास शुरू कर देते हैं, लेकिन इससे उन्हें फायदे की जगह हानि ही होती है। इसका बहुत ज़्यादा लाभ उन्हें नहीं होता है। वो सोचते हैं कि इससे पेट कम हो जाएगा, और पेट कम नहीं होता है, इसका नुकसान ही होता है। देखिए, खाना खाने के बाद अगर इस प्राणायाम का अभ्यास करना है तो 3 से 4 घंटे के बाद ही इस प्राणायाम का अभ्यास करें। आप भी इस प्राणायाम का अभ्यास करते समय हमारी बताई हुई सावधानियां और लाभों का ध्यान रखें और इस वीडियो को देखना ना भूलें। नमस्कार।